नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरिहरनाथ त्रिवेदी अपने इस YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें एवं लाइक अवश्य करें। साथ ही साथ अपने मित्रों के साथ शेयर करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस ठंड के मौसम में बच्चों को बहुत जल्दी सर्दी लग जाती है एवं धीरे धीरे वो बढ़ते बढ़ते क्रूप का आकार ले लेता है। साधारणतः शिशु ही इस रोग से आक्रांत होते हैं। 1 से 5 वर्ष तक की उम्र के बच्चों में ये बीमारी ज्यादा पाई जाती है। अचानक सर्दी या गर्मी पड़ने के कारण ये रोग उत्पन्न होते हैं। इसका प्रमुख कारण यही माना जाता है। शिशुओं के स्वर भंग के साथ सूखी खांसी को संदेहजनक माना जाता है। इसके साथ थोड़ी सर्दी, ज्वर के भी लक्षण रहते हैं। यह रोग अचानक बढ़ता है जिसमें आपको सूखी खांसी के लक्षण नजर आते हैं। बच्चा जब खांसता है तो कांसे के बर्तन पे चोट करने जैसी आवाज उत्पन्न होती है। कभी कभी कुत्ते के भौंकने जैसी आवाज भी निकलती है। बच्चे का चेहरा मलिन हो जाता है जैसे वो डरा हुआ हो। सांस रुकती जाती है। कुछ देर बाद शिशु फिर शांत हो जाता है। बच्चा सोते सोते अचानक उठकर खांसने लगता है। कुछ देर पश्चात जब खांसी शांत हो जाती है तो फिर वो सो जाता है। एक ही रात में कई बार बच्चे नींद से जागकर खांसने लगते हैं, बेचैन हो जाते हैं। इस परिस्थिति में माता पिता परेशान हो जाते हैं। इस रोग की उग्रता लगभग 3 दिनों तक रहती है। धीरे धीरे ये शांत होने लगते हैं। शुरुआती दशा में बच्चों को एकोनाइट 3X की 2 बूंद की मात्रा 1 चम्मच पानी में मिलाकर प्रत्येक घंटे देने से रोग की उग्रता घट जाती है। अगर ठंड लगने के कारण रोग का उत्पन्न हुआ है तो एकोनाइट 3X रामबाण का काम करती है। बहुत केस में ऐसा देखा गया है कि केवल एकोनाइट 3X का ही अगर समय पर व्यवहार कर लिया जाए तो इसी से रोग शांत हो जाता है। अगर बच्चे का चेहरा खांसते खांसते लाल हो जाए और सिर में दर्द बताए, उस समय बेलाडोना 3X का व्यवहार करने से, इस परिस्थिति में बेलाडोना 3X का व्यवहार करने से रोग शांत हो जाता है। शिशु बहुत ज्यादा बेचैन, अस्थिर रहे एवं उसकी बेचैनी बढ़ती जाए, इस परिस्थिति में कैमोमिला 30 या 200 में व्यवहार करने पर बच्चा शांत हो जाता है। क्रूप खांसी जब बढ़ गया हो और कफ बहुत ज्यादा सूख गया हो तो एकोनाइट 200, हिपर सल्फर 200 एवं स्पोंजिया 200 को एक साथ मिलाकर प्रत्येक घंटा में 1 चम्मच पानी में 2 बूंद मिलाकर अगर दिन भर बच्चों को दिया जाए तो रोग की उग्रता घट जाती है एवं कंटिन्यू इसे 3 से 4 दिन अगर आप खिलाते हैं बच्चे को तो खांसी धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। चलते चलते एक बार फिर आपसे अनुरोध है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य करें एवं लाइक बटन को दबा दें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। नमस्कार।